आज का ओपीडी का सवाल, लंबे टाइम से आ रही खांसी क्या टीबी का ही लक्षण है? ऐसा बिल्कुल नहीं है। अगर किसी व्यक्ति को 3 हफ्ते से ज़्यादा खांसी आ रही है, लगातार खांसी आ रही है, इन द बैकग्राउंड ऑफ के मरीज पुराना स्मोकर रहा है, उसके साथ बलगम में खून आना, वेट लॉस होना, गले में कोई गांठ का बनना, ये कुछ ऐसे सिम्टम हैं जिसके बारे में ज़रूर आपको अपने ऑन्कोलॉजिस्ट से, अपने चेस्ट स्पेशलिस्ट से जांच करवानी चाहिए। ज़रूरी नहीं कि ये टीबी हो, ये कैंसर का लक्षण भी हो सकता है। सो बी अवेयर ऑफ योर कंडीशन एंड टॉक टू योर डॉक्टर। थैंक यू।